बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेल्थ टीवी के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आपने मेरे चैनल हेल्थ टीवी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल हेल्थ टीवी को अभी सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। व्यूअर्स, हेल्थ टीवी आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेल्थ टीवी आज आपको एक कंबाइन हार्वेस्टर के पास लेकर आया है। ये जो कंबाइन हार्वेस्टर है ये गंदम की कटाई भी करता है, उसके बाद जो है ये दानों को और भूसे को अलग अलग कर देता है। इसके अलावा ये मूंग की जो फसल है उसकी भी ये कटाई करता है, मूंग की फसल की। ये देखें व्यूअर्स, इसकी हाइट ये देखें, इसका ये यहाँ पे इसका ड्राइवर जो है ये बैठता है और ये इसके जो है ये कटर है। ये सारा देखें कंबाइन हार्वेस्टर, ये बहुत ही एक जदीद किस्म की ये मशीनरी है जो कि महकमा एग्रीकल्चर में इस्तेमाल होती है। हेल्थ टीवी आज आपको इस कंबाइन हार्वेस्टर के साथ लेकर आया है और इसका मुकम्मल विजिट करवा रहा है। इसमें डीजल जो है वो 430 लीटर तक आता है, यानी डीजल की जो कैपेसिटी है वो 430 लीटर है। ये सारा एक किस्म का कंबाइन हार्वेस्टर। ये इसके आगे कट रहे हैं। व्यूअर्स, ये हेल्थ टीवी की वीडियो उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। ये देखें इसका वाया जो कि कटर्स का वाया है, बहुत बड़ा वाया है। ये जब रोड पे चलता है तो ये कटर अलग भी इससे हो जाता है। ये जदीद मशीनरी है, जो काम घंटों का होता है उसको ये मिनटों में करती है। इससे लेबर की जो खपत है, इंसानी लेबर की, वो भी कम होती है। ये सारा काम खुद करती है।